الله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ذكره شرف للذاكرين وحمده وسيلة إلى الجنة للحامدين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على النبي الأمي المكي المدني الهاشمي الهجادي العربي البشير النذير السراج المنير سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل لعنة الله على أعدائهم وقتلتهم ومنكري فضائلهم ومصائبهم وعظمتهم وعصمتهم وشجاعتهم وسخاوتهم وطهارتهم أجمعين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم حسين مني وأنا من الحسين اللهم صل على محمد وآل محمد طلاب عزیز اور برادران ایمانی مجھے خطیب کا جملہ یاد آ رہا ہے میں مدرسے میں مجلس پڑھ رہا ہوں اور دوسرے یہ کہ پڑھے لکھوں کے درمیان مجلس پڑھ رہا ہوں لہذا آپ لوگ اس کا خیال رکھیں گے زیادہ دیر میں آپ کو زحمت سماعت نہ دوں گا چند دقیقے آپ کر لوں گا اس کے بعد آپ کی زحمت تمام ابھی آپ روحانی غذا سے مستفید ہو رہے ہیں اس کے بعد جسمانی غذا سے بھی فیض یاب ہوں گے غالب بھائی کے ذریعے میں غالب بھائی کی تعریف نہیں کر رہا ہوں ایک ہی ذات ہے جس کی تعریف ہو سکتی ہے وہ ذات ہے بس الحمدللہ رب العالمین وہی تمام کائنات کا پالنے والا ہے اور اسی کی تعریف حقیقی تعریف ہے اس کے علاوہ کسی کی تعریف نہیں ہوتی وہی قابل حمد و ثنا ہے اور اسی کی ذات سے یہ حمد و ثنا مخصوص ہے اور جس کی ذات وحدہ لا شریک ہے اللہ کا شجرہ کیا ہے کوئی بتا سکتا ہے آپ نے آپ تعجب میں پڑھ گئے میں بتاتا ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اے حبیب کہہ دیجئے کہ اللہ ایک ہے اللہ الصمد وہ بے نیاز ہے یعنی اس کو کسی چیز کی ضرورت نہیں وہ اس کو کسی چیز کی احتیاج نہیں وہ بے نیاز ہے ہم اس کے نیاز مند ہیں ہم کو اگر کوئی کام کرنا ہوگا تو ہم کو ہاتھ کی ضرورت پڑے گی لیکن اللہ بغیر ہاتھ کے کام کو انجام دے گا ہم کو کسی چیز کو دیکھنا ہوگا تو آنکھ کی ضرورت پڑے گی لیکن اللہ بغیر آنکھ کے دیکھتا ہے ہم کو اگر کوئی چیز کسی کی بات کسی کی گفتگو سننی ہوگی تو ہم کو کان کی ضرورت پڑے گی لیکن اللہ بغیر کان کے دیکھتا ہے یعنی ہم سب نیاز مند ہیں اور اللہ بے نیاز ہے ولم یکل لم یلد ولم یولد نہ اس نے کسی کو جنا ہے نہ اس کو کسی نے جنا ہے نہ یعنی نہ اس کی کوئی اولاد ہے نہ وہ کسی کا والد ہے ولم یکن لہ کفوا احد نہ اس کا کوئی کفو ہے نہ اس کا کوئی ہمسر ہے نہ وہ کسی کا شوہر ہے نہ اس کی کوئی بیوی ہے عزیزان گرامی میں عرض یہ کر رہا تھا کہ دو قسم کے عزادار ہوتے ہیں یہ خطیب کا بہت اچھا جملہ ہے دو قسم کے عزادار ہوتے ہیں اب ہمیں طے کرنا ہے کہ کس قسم کا عزادار بننا ہے ایک عزادار وہ ہوتا ہے جو علم کو سجاتا ہے علم کو سجانے کے بعد اس میں شیرینی باندھتا ہے اور کہتا ہے یا اللہ مجھے اولاد عطا کر مجھے میری اولاد کو طول عمر عطا کر میری اولاد کو صحت و سلامتی عطا کر مجھے رزق عطا کر دوسرا عزادار یہ ہے وہ ہے جو علم کو سجاتا ہے علم کو سجانے کے بعد کہتا ہے یا اللہ میری جان اپنی راہ میں قبول کر میری اولاد کو اپنی راہ میں قبول کر میری کمائی کو اپنی راہ میں قبول کر جب اس جذبے سے وہ کہتا ہے تو وہ خامنائی بنتا ہے وہ خمینی بنتا ہے وہ سیستانی بنتا ہے وہ حسن نصر اللہ بنتا ہے صلوات پڑھیں محمد صلی اللہ جب اس جذبے سے کہتا ہے
मेरा मौजूद सुखन है हुसैन उमिंदी वाना मेरा हुसैन। दुनिया में हर किस्म के अपराध पाए जाते हैं, तरह तरह की मखलूकात का वजूद है। तमाम मखलूकात से बेहतर व अफजल और अशरफ इंसान है। इंसानों में भी कुछ छोटे हैं कुछ बड़े, कुछ अदना हैं कुछ आला, कुछ जाहिल हैं कुछ आलिम, कुछ राहरों हैं कुछ रहबर, कुछ रास्ते पे चलने वाले हैं कुछ रास्ते पे चलाने वाले हैं, कुछ मुतअल्लिम हैं कुछ मुअल्लिम, कुछ दानिशजू हैं कुछ दानिशवर। अगर हम और आप निगाहें तवज्जो से देखें तो इनमें से हर इंसान कुछ कहता है कुछ करता है, यानी हर इंसान कौल और फेल की चिहार दीवारी में महदूद है, यानी कौल से भी उसकी मारिफत होती है, फेल से भी उसकी पहचान होती है। जिस सत्तह का आदमी होता है उसका कौल और फेल भी वैसा ही असर रखता है। मामूली दर्जे के इंसान का कौल और फेल मामूली दर्जे का असर रखता है, गैर मामूली मर्तबा हामिल इंसान का कौल और फेल गैर मामूली तासीर रखता है। अगर हम किसी तालिब इल्म को कुछ कहें तो हम अमीर फकीर बंदे रब्बे कदीर मामूली तरीन इंसान हैं वैसा असर होगा, लेकिन सरबराह किसी के लिए कुछ फरमाए तो उनकी मंजिलत अजमत और सत्य मकाम और अहदे की मुनासिबत से असर होगा। यही सोचकर अंदाज़ा लगाएं जिस मौला हुसैन के लिए 1,23,999 अम्बिया के सरदार खातिमुल मुरसलीन साहब लौलाक लमा खलकतुल अखलाक मा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन युहा के मिसदाक इन हुवा इल्ला वहयुन युहा के मिसदाक हामिल कुरान हबीबे किबरिया सादिक व अमीन तहा यासीन हजरत ये तो कमाले अजमत और इंतहाए मेरा ये फजीलत है कि हजरत आदम से लेकर हजरत ईसा तक 1,23,999 अम्बिया किराम जिस रसूल से हैं, ज़मीन की मखमले फर्श आसमान का नींगलू शामियाना आफ्ताब महताब की रोशन कंदीलें दस्तो जबलो कूह को हिसार दरियाओ समंदरो चश्मो आबशार तूबा सिदरतुल मुंतहा काबा कौसैन और अदनार से आदम की बुलंदियाँ कायनात का जर्रा जर्रा जिस रसूल से है वो रसूल इमाम हुसैन। गिरामी ये फरमाने रसूल फ़कत दुनिया तक महदूद नहीं है बल्कि आखिरत में भी सवाल होगा, हर उम्मत अपने नबी से होगी। अब अम्बिया किराम से सवाल होगा, ऐ आदम तुम किससे, वो कहेंगे मोहम्मद अरबी से, ऐ नूह तुम किससे, वो कहेंगे मोहम्मद अरबी से, ऐ इस्मा ऐ इब्राहिम तुम किससे, वो कहेंगे मोहम्मद अरबी से, ऐ इस्माइल तुम किससे, वो कहेंगे मोहम्मद अरबी से, ऐ ज़ुल्किफ़्ल ज़करिया तुम किससे, वो कहेंगे मोहम्मद अरबी से, ऐ याकूब तुम किससे, वो कहेंगे मोहम्मद अरबी से, ऐ यूसुफ़ तुम किससे, वो कहेंगे मोहम्मद से, ऐ दाऊद तुम किससे, वो कहेंगे मोहम्मद से, ऐ ईसा तुम किससे, वो कहेंगे मोहम्मद से, ऐ मूसा तुम किससे, वो कहेंगे मोहम्मद से। 1,23,999 अंबिया से सवाल होगा, आप किससे, आवाज आएगी मोहम्मद अरबी से। अल्लाह मौलाए कायनात से सवाल करेगा, ऐ अली तुम किससे, वो कहेंगे मोहम्मद अरबी से। शहजादी कौनैन से पूछा जाएगा, आप किससे, वो कहेंगे मोहम्मद अरबी से। हजरत इमाम हसन से सवाल किया जाएगा, आप किससे, वो कहेंगे मोहम्मद अरबी से। जब इमाम हुसैन से पूछा जाएगा, ऐ हुसैन तुम किससे, तो कहेंगे नाना जो दुनिया में फरमाया तो बता दीजिए हुसैन, और रसूल फरमाएंगे हुसैन मिन्नी हुसैन मुझसे। जैसे ही इरशाद हुसैन मुझसे, अब आवाज़ कुदरत आएगी, ऐसा हबे लौला कलमा खलक लमा फलक तुल अफलाक पूरी कायनात तुमसे, अम्बिया और मुरसलीन तुमसे। अब तुम भी तो बताओ कि तुम किससे हो, रसूल मायूम तो अनिल हवा इन हुआ इल्ला वहयुन युहा के मिसदाक पैगंबर इरशाद फरमाएंगे अना मिनल हुसैन मैं हुसैन से। जैसे ही रसूल कहेंगे मैं हुसैन से, इब्राहिम कहेंगे हम हुसैन से, आदम कहेंगे हम हुसैन से, ईसा कहेंगे हम हुसैन से, दाऊद कहेंगे हम हुसैन से, ज़ुल्किफ़्ल ज़करिया कहेंगे हम हुसैन से, इस्माइल कहेंगे हम हुसैन से, इब्राहिम कहेंगे हम हुसैन से, याकूब यूसुफ कहेंगे हम हुसैन से। अब कोई आगे बढ़ के पूछेगा, अभी तक तो आप हजरात मोहम्मद अरबी से थे, कैसे हुसैन से हो गए। आवाज आएगी, जब बादशाह हुसैन से है तो रियाया क्यों ना हुसैन से हो। अल्लाह वाह वाह बादशाह हुसैन से है।
सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। जब बादशाह हुसैन से है तो रियाया क्यों ना हुसैन से हो। अजीजान मोहतरम, इमाम हुसैन की मंजिलत को रसूल के अलावा और उनके वालिदैन माजिदैन के अलावा और उनके भाई इमाम हसन के अलावा कोई समझ ही नहीं सकता। हम और आप क्या इमाम हुसैन का मर्तबा को समझेंगे। आयतुल्ला जवादी आमुली, उन्होंने लिखा है अपनी किताब हिमासे इरफान या कौसरे करबला में, आपको पता है चश्मा दो तरह का होता है। एक चश्मा वो होता है, इस चश्मे की बात दो घराने पे उन्होंने की है। तारीख में दो घराने बड़े अजीब हैं, एक बनी हाशिम का घराना और एक बनी उमैया का घराना। इन दो घरानों को चश्मा से तशबीह दिया है। एक घराना एक चश्मा वो होता है जो जुलाल होता है, मीठा पानी उससे उबलता है, शीरी पानी उससे निकलता है। अच्छा, पानी उस मीठे पानी की खसूसियत क्या होती है, उस चश्मे की खसूसियत क्या होती है कि उसके अतराफ़ में हरी भरी घासें उग जाती हैं। अब वो पानी रवा होता है तो रास्ते में कुछ पत्थर मिलते हैं, पहाड़ों से वो टकराता है। पानी है लेकिन पत्थर से टकरा रहा है, पानी है मगर पत्थर से टकरा रहा है। अच्छा, टकराने के बाद वो क्या कहता है, पत्थर से कहता है, देखो तुम्हारे पीछे कुछ प्यासे हैं, कुछ तशनालब हैं, मुझे उन तक पहुंचना है, मुझे उनकी प्यास को बुझानी है। यही तो बनी हाशिम का किरदार रहा है। हम खुद ना सैराब होंगे बल्कि इंसानियत को सैराब करेंगे, बशरियत को सैराब करेंगे, पूरी कायनात को सैराब करेंगे। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले, अल्लाहुम्मा सल्ल अला मुहम्मद वाले मुहम्मद। दूसरा चश्मा वो होता है जो खारा होता है, ताकि मैं ये भी तो बताऊँ कि बनी उमैया कैसे थे। दूसरा चश्मा खारा होता है, उसकी खसूसियत क्या होती है कि उसके अतराफ में अगर घास लगी हो तो वो उसको निस्तो नाबूद कर देता है। खारा पानी वो उसको निस्तो नाबूद कर देता है, बर्बाद कर देता है, तबाह कर देता है। अब वो वहीं पे जम जाता है, नमक जम जाता है, आगे नहीं बढ़ता, खारा पानी आगे नहीं बढ़ता। अमा बनी उमैया शाम ही में रहे और शाम ही में दफन हो गए। नमक जम जाता है, बनी उमैया भी वैसे ही शामी में रहे और शामी में दफन हो गए। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले, अल्लाहुम्मा सल्ल अला मुहम्मद वाले मुहम्मद। इमाम हुसैन की अजमतों को कोई तर्क नहीं कर सकता। इमाम हुसैन ने कहा, तन्हा मैं सैराब नहीं होऊंगा बल्कि पूरी कायनात को सैराब करूंगा। मौलाए कायनात ने कहा, बेटा हुसैन तुम मोमिन की आँख के आंसू हो। इमाम हुसैन ने पूछा, क्या मैं मोमिन की आँख का आंसू होगा? हाँ, तुम मोमिनीन की आँख के आंसू हो। और एक हदीस है, इन्ना ले पतलिल हुसैन हरारतन फी कुलूबिल मोमिनीन ला तबरुदु अबदा। यकीनन कत्ले इमाम हुसैन के सबब मोमिनों के दिलों में एक ऐसी हरारत है जो कभी ठंडी नहीं होगी। असदारा ने मजलूम करबला, होता ये है कि अगर हमारे यहाँ कोई मर जाए, कोई इंतकाल कर जाए तो दस दिन एक महीना एक साल रोते हैं, फिर उसके बाद वो मुनक़ते हो जाता है, सिलसिला बंद हो जाता है। लेकिन क्या सबब है कि इमाम हुसैन को आज 1400 साल के ज़माने हो गए लेकिन फिर भी हम इमाम हुसैन को रो रहे हैं, फिर भी इमाम हुसैन की आज़ादारी बर्पा होती है, हर तरफ आज़ादारी बर्पा होती है। ये वही हरारत है जो कभी ठंडी नहीं होगी। इमाम हुसैन मदीने से मक्का, मक्के से कूफा, कूफे से करबला जा रहे हैं। उनके साथ उनकी बहन है, ये बहन इमाम हुसैन से जुदा नहीं होना चाहती, इमाम हुसैन के साथ रहना चाहती है। इमाम हुसैन पढ़ रहे हैं, इमाम हुसैन पढ़ रहे हैं हुर ने लेजामे फरस को थामा था। हुर का लश्कर भी इमाम हुसैन के साथ जा रहा है। सकीना सहमी हुई हैं, बच्चे सहमे हुए हैं। ज़ैनबों में कुलसूम के दिल में एक खौफ की कैफियत तारी है। इमाम हुसैन चलते चलते एक जगह रुक गए, रुक गए घोड़े को आगे बढ़ाना चाहते हैं लेकिन घोड़ा आगे नहीं बढ़ता। इमाम हुसैन उतरे, दूसरा घोड़ा तब्दील किया, वो भी आगे नहीं बढ़ता। तीसरा घोड़ा तब्दील किया, वो भी आगे नहीं बढ़ता। अरबाब मकातिल लिखते हैं कि इमाम हुसैन ने
छह मरतबा घोड़े बदले लेकिन आगे नहीं पढ़ता। मसमूल, इस जमीन का क्या नाम है? लोगों को बुलाया। इमाम हुसैन ने पूछा, इस जमीन का क्या नाम है? कहा, इसे नैनवा कहते हैं। इसका कोई दूसरा भी नाम है? कहा, इसे शत्ते फुरात भी कहते हैं। इसका कोई और नाम है? कहा, इसे करबला भी कहते हैं। जैसे ही करबला का नाम सुनना था, इमाम हुसैन घोड़े से उतर गए। एक तनफ्फुस सुआदा, एक आह दर्द भरी और आप दीदा हो गए और कहने लगे, यही हमारे आबाद होने की जगह है, यही हम कयामत तक के लिए आबाद हो जाएंगे, यही हमारे खून की नदियां बहेंगी, यही हमारे अहले हरम की हुर्मत को पामाल किया जाएगा, यही हमारे जवान मर्द खून की नदियों में नहाएंगे, यही हमारे बच्चों को ज़िब कर दिया जाएगा, यही हम कयामत के दिन यहीं से हम उठाए जाएंगे, हमारी कब्र यहीं बनाई जाएगी। इमाम हुसैन करबला में पहुँच गए। करबला में पहुँचने के बाद खैमा नस्ब करवाया। खैमा नस्ब करवाने के बाद अहले हरम को जमा किया। अहले हरम को जमा करने के बाद एक एक बीबियों की तरफ नज़र करते हैं, ज़ैनब को देखते हैं, उम्मे कुलसूम को देखते हैं, सकीना को देखते हैं, रबाब को देखते हैं। देखने के बाद जहरा के लाल ने खूब रोया। रोने के बाद अपने दोनों हाथों को बुलंद कर दिया, ए अल्लाह, हम तेरी नबी की इज्जत हैं, हमें हमारे जद के हरम से निकाल दिया गया, हमें हमारे घर से निकाल दिया गया, हमें हमको वतन से निकाल दिया गया, हमें हमारे वतन से निकाल दिया गया। इमाम हुसैन गिरिया करते हैं। शेख जाफर शुस्तरी रहमा लिखते हैं कि इमाम हुसैन रोए इसलिए थे कि ज़ैनब, ऐ उम्मे कुलसूम, ऐ सकीना, ऐ रबाब, अभी मैं जिंदा हूँ, रो वो नहीं। दूसरा सबब ये है, इमाम हुसैन देखा इसलिए था ताकि उनको पता था कि कुछ देर बाद हमारे अहले हरम को यहीं असीर कर लिया जाएगा, हमारे बाद खून की नदियां यहीं बहेंगी, हमारे छोटे छोटे बच्चों को यहीं ज़िब किया जाएगा। इतना ही नहीं किया, इमाम हुसैन ने खाके करबला उठाई, उठाने के बाद सूंघा, सूंघने के बाद कहा कि इसमें तो मेरे खून की खुशबू आ रही है, ये वही खाक है जिसका मेरे नाना ने वादा किया था। इमाम हुसैन ने ज़मीन वालों को बुलाया। ज़मीन वालों को बुलाने के बाद कहते हैं, मैं ये ज़मीन ख़रीदना चाहता हूँ। ज़मीन इमाम हुसैन ने ख़रीद ली। ख़रीदने के बाद इमाम हुसैन ने ज़मीन उनके सिपुर्द कर दिया। सिपुर्द करने के बाद तीन शर्तें रखी। देखो ज़हरा के लाल को कितना ख्याल था। इमाम हुसैन ने पहली शर्त रखी, ऐ बनी असद के लोगों, अब हमारी शहादत के बाद जब हमारी लाश इस ज़मीन करबला में पड़ी रहे तो तुम आके दफना देना। ताकीद के तौर पर कहा था, अगर तुम्हारे मर्द ना आए तो तुम औरतें अपने मर्दों को गैरत दिलाना, अगर ये भी ना आए तो उनके बच्चों को बुलाया, कहा देखो अगर ये ना आए तो तुम खेलने के बहाने आना और खाके करबला हमारे जिस्मों पे डाल देना। एक शर्त। दूसरी शर्त ये है कि देखो अगर हमारा कोई जायर आए ना तो उसको हमारे कब्र की निशानदेही कराते रहना। हाजा कब्रुल हुसैन इब्ने अली, ऐ लोगों ये हुसैन इब्ने अली की कब्र है, ऐ लोगों ये नवासा नबी की कब्र है, ऐ लोगों ये फातिमा के लख्ते जिगर की कब्र है, ऐ लोगों ये अली के नूरे नजर की कब्र है। दूसरी शर्त। तीसरी शर्त ये है कि जब मेरा कोई जायर आए ना तो उसे तुम तीन दिन मेहमान रखना। मैं आका से पूछना चाहूँगा, अरे आका, आप 3 दिन मेहमान क्यों रखना चाहते हैं? तो शायद आका जवाब दें, जब मेरा जायर यहाँ आएगा और उसे 3 दिन यहाँ मेहमान रखा जाएगा और वो जब 3 दिन राहत और सुकून पाएगा तो वो ये सोचने पे मजबूर हो जाएगा कि आका ने किस लिए 3 दिन के अय्याम को मखसूस किया था। हाँ, इसलिए मखसूस किया था कि हुसैन करबला की ज़मीन पर 3 दिन के भूखों प्यासे असहाबो इज़्ज़ो वक़ारिब के साथ कत्ल कर दिए गए यजीदियों के लश्कर पुश्तहैन जिसको दफन कर रहे थे, लेकिन आए तत्हीर के मिसदाक को ज़मीन करबला पर 3 दिन का भूखों प्यासा शहीद कर दिया, कोई दफन करने वाला नहीं था। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मातमे हुसैन।